حي على الفلاح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين محترم خواتین و حضرات, اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر کے ہم لوگ دورے ترجمہ قرآن کا آغاز کرنے جا رہے ہیں, اور اس کا سب سے بہترین موقع رمضان المبارک کا موقع ہے, کیونکہ اس میں شیطان کو قید کر دیا جاتا ہے اور انسان کا نفس جو ہے وہ نیکی کے طرف جو ہے اپنے آپ راغب ہو جاتا ہے, اور یہ اس چیز کی جواب ہے کہ جو ہم 11 مہینے ہر نماز کے ہر رکعت میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہم تیری ہی تعریف بیان کرتے ہیں, تیری ہی ثنا کرتے ہیں, تجھ ہی سے ڈرتے ہیں اور تیری ہی عبادت کرتے ہیں, لیکن ہمیں پوری زندگی گزارنے کا سیدھا راستہ بتا, اہدنا الصراط المستقیم, کہ اللہ ہمیں زندگی گزارنے کا سیدھا راستہ بتا, خاص طور سے وہ راستہ جس پر سے چل کر کے لوگ کامیاب ہوئے ہیں. تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ فطرت کی پکار تھی تو اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے دیا کہ آپ جو ہے سورہ بقرہ سے پڑھنا شروع کرو, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے, اور سورہ ناس تک پڑھتے چلے جاؤ, اور اس میں جو کچھ کرنے کے لیے کہا گیا ہے وہ کرو, جس سے منع کیا گیا ہے مان جاؤ, تو یہی صراط مستقیم. اس پر اگر اس کے مطابق چل کر کے آ گئے تو دنیا میں اگر تم جو ناکام بھی بظاہر گزرے ہو گئے پھر بھی ہمارے رجسٹر میں تمہارا نمبر جو 100% ہے. شرط صرف یہ ہے کہ اس سورہ بقرہ سے لے کر کے سورہ ناس تک کے اکارڈنگ ہونی چاہیے. تو اب یہ ہے کہ آدمی کہہ سکتا ہے کہ اتنی موٹی کتاب ہے تو بہتر ہے کہ علماء کرام کا سہارا لے لیتے ہیں, اور قرآن مجید میں جو حرام و حلال آئے ہیں اس کے تفاصیل کو جو شارٹ لسٹ کر لیتے ہیں اور اسی کا لحاظ کرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں, تو پھر یقینی بات ہے کہ ہم قرآن ہی پہ عمل کریں گے. لیکن قرآن مجید کا ایک اعجاز یہ ہے کہ قرآن مجید کی جو دعوت ہے یا اس کے جو پکار ہے وہ اپیل کرتا ہے انسان کی فطرت سے, اور انسان کا جو اصل پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہنا مانتا ہے اپنے نفس کا. نفس جو ہے آسانی کی طرف, کاہلی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں, جبکہ قرآن کا مطالبہ ہے کہ تم روح کی بات سنو, نفس کی بات نہ سنو. تو قرآن کا پوری جو دعوت ہے وہ انسان کو اصولی دعوت دیتا ہے, اصول پر جو ہے مبنی جو ہے انسان کی تربیت کرنا چاہتا ہے. اس میں جو ہے صرف جانکاری ہی کی ضرورت نہیں رہتی, جانکاری کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی جو ضرورت رہتی ہے وہ ایک چیز کی ہوتی ہے, وہ ہے انسپائر کرنے کی, موٹیویٹ کرنے کی, انکریج کرنے کی, کہ خود بھوکھا رہو دوسرے کو کھانا کھلاؤ, یہ قرآن کی دعوت ہے. لیکن اس پہ آپ کو انکریج کون کرے گا, موٹیویٹ کون کرے گا, آپ کے حوصلہ افزائی کون کرے گا, یہ کہیں آپ کو نہیں ملے گا سوائے قرآن میں. تو اس وجہ سے صراط مستقیم پر چلنا بنا قرآن کے پاسبل ہی نہیں, کیونکہ ڈیلی آدمی حالات سے متاثر ہوتا ہے, اپنے رشتہ داروں کے حالات سے متاثر ہوتا ہے. لہذا آپ نیکی کے راستے پہ جائیں گے بھی اور آپ دیکھیں گے پورا محلہ کسی اور راستے پہ جا رہا ہے, خود بخود آپ ان کے راستے پہ ڈھل جائیں گے. لیکن قرآن مجید اگر آپ نے پکڑ لیا ہے تو یہ آپ کو ہر روز ہر لمحہ موٹیویٹ کرتا رہے گا کہ دنیا کہیں بھی جائے تم کو سیدھا جانا, دنیا کچھ بھی کہے صحیح ہے. تو یہ چیز جو ہے
बार बार हर सफ़े पे आपको जन्नत जहन्नम ले ले करके कुरान आएगा, जिससे आप इनक्रेज होंगे, मोटिवेट होंगे और फिर आपके लिए सिरात मुस्तकीम को तय करना बिल्कुल आसान हो जाएगा। वरना आज जो है हराम हलाल के जानने वालों की कमी नहीं है, प्रॉब्लम सिर्फ यह है कि इंस्पायर नहीं हो पाते। कौन नहीं जानता कि नमाज फ़र्ज़ है 5 वक्त, लेकिन आदमी इंस्पायर नहीं हो पाता है। ज़कात फ़र्ज़ है लेकिन इंस्पायर करने वाला कोई नहीं है, मोटिवेट करने वाला कोई नहीं है। तो इस लिहाज से कुरान मजीद जो है हम टारगेट बनाए हैं कि हर रमज़ान में कम से कम 2%, 3%, 5% जो है कम से कम उसके तकर्रुब में जो है इजाफ़ा होना चाहिए। आगाज़ आप कभी कीजिए लेकिन अंजाम जो है अल्लाह के नाम से जो है खैर पर होना चाहिए, और खैर का अंजाम अगर चाहते हैं तो आपको खैर को थामना पड़ेगा। और उसके लिए ये हम मुहिम मना रहे हैं कि रमज़ान का महीना जो है, जो इसको सियाम बोलते हैं अरबी में, तो सियाम व क़याम का प्रोग्राम, दिन में सियाम रात में क़याम, लेकिन माल कुरान, कुरान के साथ। और ये जो है क़ियामुल लैल ही है, ये जो तरावी है इसका नाम अलग से रख दिया गया है, क्योंकि लोग आराम आराम से ये तहज्जुद पढ़ते थे, इसके लिहाज से इसको तरावी कर दिया गया, तरवीहा माने आराम कर, वरना ये क़ियामुल लैल ही है। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला के मुताबिक क़ियामुल लैल कितने देर का होना चाहिए ये भी हमको जानना चाहिए। कुरान मजीद से पूछिए तो कुरान मजीद कहता है कि कम से कम एक तिहाई रात जो है मियारी जो है क़ियामुल लैल, उसमें और जो है गुड़ डालेंगे तो और मीठा होगा, तो कम से कम आधी रात अल्लाह को मतलूब है, और गुड़ डालेंगे तो बिल्कुल टॉप लेवल की जो तरावी है या क़ियामुल लैल है वो 2/3 रात, यानी 12 घंटे की अगर रात है तो 8 घंटा अगर आप कुरान के साथ बसर करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला शाबाशी के मुस्तहिक है। और कम से कम ये है कि नहीं तो मिडिल में आइए तो आप जो है 50% तो 6 घंटा, और अगर उससे भी ये है कारोबारी आदमी है तो फिर ये है कि आप कम से कम 1/3 यानी 4 घंटा। ये सूरह मुज़म्मिल में शुरू दिन में अल्लाह ताला ने कह दिया था, तीसरी वही में, या अय्युल मुज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला कलीला, पूरी रात खड़े रहिए सिवाय थोड़े, निसफ हो या आधी कर लीजिए, औज़िद अलैह और ज़्यादा कर लीजिए 2/3 कर लीजिए, अविनकुस या कम कर लीजिए, यानी आधी या 1/3 या 2/3, ये अल्लाह ताला के निसाब है। ये ख़ास तौर से किस ज़माने में, जिस ज़माने में दीन मग़लूब हो उस ज़माने में, क्योंकि हर आदमी को कुंधन बनना पड़ेगा तो उसके लिए तो स्पेशल ट्रेनिंग की ज़रूरत है, तो उसमें तो यकीनी बात है कि अल्लाह की जो फ़ौज बनना चाहता है उसके लिए 1/3 रात कुरान के साथ, आधी रात कुरान के साथ या 2/3 रात कुरान के साथ। फिर सूरह मुज़म्मिल में कहा गया अल्लाह ताला ने जब दीन गालिब हो गया तो अल्लाह तबारक व ताला ने कहा कि अब जो ये इतना बड़ा जो है सिलेबस दिया गया था उसमें मैं आसानी कर देता हूँ, फ़करऊ मा तयस्सर मिनल कुरान, जितना तुमको आसानी से हो जाए उतना पढ़ लिया करो, वो भी मैं कबूल कर लूँ। है अगर कोई 2 रिकात भी पढ़ लिया तहज्जुद उठ करके तो वो भी कबूल है, 10 आयत भी पढ़ लिया वो भी कबूल है। जब दीन गालिब हो गया तो यकीनी बात है दीन छा गया, तो फिर दीन जो है खुद ही जो लोगों को इनक्रेज करने लगता है। लेकिन जब दीन मग़लूब हो, पूरी दुनिया का प्रेशर हो, तो उससे मुकाबला के लिए आपके पास एनर्जी होनी चाहिए। तो एनर्जी रात में हासिल करेंगे तभी दिन में जो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ट्रक में देखते हैं कि रात ही में लोग पेट्रोल डाल लेते हैं तो दिन में गाड़ी चलती रहती है। तो उसके लिए दीन जब मग़लूब हो तब तो 1/3, आधी या 2/3, दीन गालिब हो जाए तो कोई बात नहीं, आप अपनी सहूलत के हिसाब से पढ़ लें। तो इस लिहाज से हम लोग जो है कम से कम जो 3 में से सबसे अदना है 4 घंटे का, तो उसका हम जो है कोशिश करने की कोशिश करेंगे। इंशाल्लाह कुरान के साथ आप बसर करेंगे तो आपको टाइम का पता भी नहीं चलेगा। और रमज़ान में जो है अल्लाह ताला ने कहा कि कोशिश करो, आदत डालो, एक एक चीज़ का मैं हर चीज़ का बढ़ा बढ़ा के सवाब दूँगा, 70 गुना बढ़ा के सवाब दूँगा, तो तुम्हारा क्या लॉस हो रहा है। ऐसे भी पूरे जो है 11 महीना में इबादत नहीं कर पाते हो, 1 महीना में मूड बनता है तो ज़्यादा कर लो। तो लिहाजा जो है अगर ज़्यादा कर लें तो अगर 4 घंटा अगर आप यहाँ पे कुरान के साथ देंगे तो 7 * 21 = 32, 332 घंटे का सवाब मिलेगा, ये मामूली बात नहीं। तो इस लिहाज से फरिश्ते भी जो है अब रमज़ान मुबारक महीना शुरू हो गया आवाज़ लगाना शुरू कर देंगे, या खैर के तालिब आगे बढ़,
और ऐ शर के तालिब पीछे हट। अब ये खैर का महीना है, सवाब का महीना है, नेकी का महीना है, तो नेक लोग आगे आओ और जम करके इबादत करो, और फिर जो बुरे लोग हैं पीछे हट जाओ। तुम्हारा 11 महीना था, नेक लोगों का एक महीना है, तो इस लिहाज से इसमें जो है कमर कस लीजिए और अपने शेड्यूल को थोड़ा सा जो है मुख्तसर कीजिए, और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त जो है तरावी में कुरान के साथ दीजिए। इंशाल्लाह मेरा वादा है कि आपको हर साल हम 5% समझदारी में इंक्रीज़ करते रहें। शुरुआत में तो हो सकता है कि 2% 3%, लेकिन आगे चल के स्पीड बढ़ जाएगी, फिर 7% भी होने लगेगा आपको, 10% भी होने लगेगा। लेकिन अगर जब 5% भी एवरेज रखें आप समझदारी में, तो 20 साल में आपको पूरा कुरान समझ में आ जाएगा। तो अल्लाह के यहाँ आप जाने के बाद ये नहीं कहेंगे कि मैं जाहिल का जाहिल ही रहा, पैदा भी जाहिल हुआ था मरा भी जाहिल, जबकि आपने हमें 50 साल दिए। तो ये स्कूल अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं होगा। लेकिन अगर आज से स्टार्ट कर लेते हैं समझने को कुरान को, तो अगर कल भी मौत आ जाए तो आप कहेंगे हमारी नीयत तो हो गई थी, हम तो मंजिल की तरफ बढ़ना शुरू कर दिए, आप ही ने बुला लिया, हम तो तौबा कर लिए थे। तो इस लिहाज से हमारे जो फ्यूचर जो है सेफ हो जाएगा। हम ये नहीं कहते कि एक ही साल में पूरा कुरान समझ लीजिए, हम भी एक साल में नहीं समझे थे, लेकिन कतरा कतरा ही से जो है दरिया बनता है, बूंद बूंद से तालाब बनता है। और आपका कुछ जाने वाला नहीं है, आप शरीयत भी समझेंगे, अल्लाह का कलाम के साथ भी गुजारेंगे, तो अल्लाह ताला को इससे ज़्यादा जो है पसंदीदा महफिल नहीं लग सकती जिसमें अल्लाह का कलाम को जो प्रमोट करने की कोशिश हो रही। तो हम अल्लाह का नाम लेकर के आप शुरू करते हैं। 8 रिकत हम जो है यहाँ पर तरावी पढ़ाएंगे, कोशिश होगी कि 2 रिकत में जितना पढ़ाएं उतना हम आपको पढ़ा दें, ताकि जो है उठ बैठ उतर है तो उसमें जो बोरिंग ना हो। लेकिन जिस रोज़ गर्मी वगैरह के हिसाब से हम चलेंगे, जिस रोज़ ज़्यादा गर्मी रहेगी थोड़ा मुख्तसर कर देंगे, कभी जो है गर्मी नहीं रहेगी अच्छी हवा चलेगी तो थोड़ा सा जो है तेज़ भी चलेंगे। तो इस लिहाज से सिचुएशन के हिसाब से चलेंगे, जैसे मोहम्मद सल्लम चलते थे। मोहम्मद सल्लम के यहाँ भी टाइम फिक्स नहीं होता था, ना जमात खड़ी होने का ना जमात ख़त्म होने का, ये बाद के दौर की चीज़ है कि जमात का टाइम फिक्स है। और मौलाना जो है अगर 10 मिनट ज़्यादा जोहर कर दिए तो चिल्लाने लगते लोग, और 5 मिनट से कम कर दिए तो चिल्लाने लगते। तो सहाबा किराम के दौर में मोहम्मद सल्लम जैसे हुजरा से निकले वैसे जमात खड़ी हुई, और मोहम्मद सल्लम को दिल लग गया तो खूब लंबी रिकत भी पढ़ा दिए, और बच्चे के रोने की आवाज़ आई तो मुख्तसर भी कर दिए। तो ये जो है सिचुएशन के हिसाब से रहना चाहिए। और जमात से नमाज पढ़ाने का मकसद ही यह है कि हर फेस को उम्मत जो है डील करने के हैबिटेट बन जाए, लगा बधा ना रहे। चलिए तो अब तमहीदी बात के बाद हम शुरू करते हैं। अब बस एक आखिरी इल्तिजा मैं करना चाहता हूँ कि जो लोग जो है इस फॉर्मूले पर अमल करना चाहते हैं कि हर साल 3% 5% में अपने कुरान से कुर्बत में इजाफा करना चाहते हैं, तो वो लाजमन लाजमन कल से कुरान लेकर जाए। कुरान लेकर के अगर आप बैठेंगे तो आपकी तिलावत भी सही होगी, उसकी गलती भी निकलेगी, और फिर जो है आप 3 गुना ज़्यादा समझेंगे बनिस्बत बिना कुरान के बैठेंगे। तो इस लिहाज से कुरान लाइए, और कुरान के लिए लाना ले जाना तो कोई इतना कुर्बानी तो दे ही सकते, या एक मरतबा कुरान ला करके यहाँ पर रख दीजिए और आपको कुरान रखा रहेगा, और नहीं तो बहालत मजबूरी मोबाइल में। लेकिन मोबाइल की बात है, टिकती नहीं दिमाग, तो पेज चाहिए, उसका असर अलग रहता है, वो दिमाग में बैठ जाती बात। सुन, इंशाल्लाह हमारा इरादा है कि 13 से 15 पारा तक जो है इंशाल्लाह जाएंगे। पिछले साल हम सूरह यूसुफ तक गए थे, अब इस बार कहाँ तक जा पाते हैं ये अल्लाह तबारक तआला के हाथ में है, लेकिन इस बार हम थोड़े से तेज़ी से चलने की कोशिश करें। सूरह बकरा ये मक्की सूरतों में सबसे बड़ी सूरत है, बल्कि मक्की मदनी दोनों सूरतों में सबसे बड़ी सूरत है, और 286 आयात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम। अलिफ लाम मीम, ये हरूफ मक़त्तआत है में से एक है, और इसके मीनिंग अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं जानता है। ज़ालिकल किताब ला रैब फीह, ये वो किताब है जिसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं, डाउटलेस किताब। हुदल्लिल मुत्तकीन, लेकिन ये हिदायत है, गाइडलाइन है तकवा वालों के लिए, जो बचना चाहते हैं उसको ये किताब बचा सकती है, जो बचना नहीं चाहे उसको नहीं बचा सकती। यानी ये कुरान मजीद हुदल्लिल नास तो है, लेकिन प्रैक्टिकल में हुदल्लिल मुत्तकीन है। जैसे स्कूल तो हर एक के लिए ओपन है, लेकिन स्कूल से फ़ायदा वही उठाता है जो पढ़ने का तालिब होता है, वरना
स्कूल का पड़ोसी बच्चा भी जाहिल रह जाता है। तो मौलाना का बेटा भी कुरान से महरूम रह जाता है अगर वो तकवा उसके अंदर नहीं है। और ये कुरान रमज़ान का रिलेशन आप इसी से समझिए, कुरान से हिदायत उठाने के लिए पहली शर्त है तकवा होना, और रमज़ान का मकसद है तकवा को जनरेट करना। तो आप समझिए, तकवा नहीं है तो कुरान से फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। तकवा जो है पैदा कहाँ से हो गया? रमज़ान के रोज़े के ज़रिए से। या अय्युहल्लज़ीन आमनु कुतिबा अलैकुम सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ए लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़ा फ़र्ज किया गया जिस तरह पहले के लोगों पर फ़र्ज किया गया, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो। तकवा पैदा हो जाएगा तो कुरान से हिदायत हासिल करने के काबिल बन जाओगे। तो ये स्ट्रॉन्ग रिलेशन है रमज़ान का और कुरान का। तो हुदल्लिल मुत्तकीन ये किताब जो है मुत्तकीन के लिए। अल्लज़ीन यूमिनून बिल गैब, वो मुत्तकीन जो गैब पर ईमान रखते हैं। वह यकीमून सलात, और प्रैक्टिकल में नमाज को कायम करते हैं। अब वमीमा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो कुछ भी हमने उसको नवाजा है उसमें से खर्च भी करते हैं, यानी हुकूकुल्लाह का भी ख्याल करते हैं और हुकूकुल इबाद का भी ख्याल रखते हैं। वल्लज़ीन यूमिनून बिमा उन्ज़िला इलैक, और वो लोग जो ईमान लाते हैं उस पर जो नाजिल किया गया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर, और उस पर भी जो आपसे पहले नाजिल की गई, यानी तौरात इंजील ज़बूर हर एक चीज़ पर वो ईमान लाता है। वबिल आखरत हुम यूकिनून, और आखरत पर तो वो पक्का यकीन रखता है। तो यहाँ पर अभी देखिएगा, दो रुकू में अल्लाह ताला तीन तरह के लोगों का जिक्र करेगा, एक बिल्कुल बेकार इंसान, एक बिल्कुल अच्छा इंसान, एक बीच वाला मुनाफिक इंसान। तो अभी सबसे अच्छा इंसान के बारे में अल्लाह ताला तीन आयत में जिक्र करेगा के अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीन यूमिनून बिल गैब व यकीमून अस्सला व मिम्मा रज़क़ना मिन फ़िकून वल्लज़ीन यूमिनून बिमा अंज़ला अलैक व मा अंज़ला मिन क़ब्लिक व बिल आख़िरति हुम यूक़िनून। कि ये किताब है जिसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है कि ये अल्लाह की तरफ से है, किसी इंसान की नहीं है, लेकिन ये गाइडलाइन है, हिदायत है उन लोगों के लिए जो तकवा वाले हैं, और वो लोग जो ये गैब पर ईमान रखते हैं, नमाज को कायम करते हैं, अल्लाह ने जो उनको नवाजा है उसमें से खर्च करते हैं, और पहली और आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब हर एक पर वो ईमान लाते हैं, ऐसे अच्छे इंसान के बारे में अल्लाह ताला ने जिक्र किया, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, ये लोग हैं जो हिदायत पे हैं अपने रब की तरफ से। अब उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही लोग हैं ऑनली फलाह पाने वाले, बकिया नहीं फलाह पाएंगे। यानी कोई नमाज तो खूब पढ़ रहा लेकिन खर्च नहीं कर रहा तो वो भी नहीं, कोई चैरिटी का काम खूब कर रहा लेकिन नमाज नहीं पढ़ रहा तो वो भी नहीं जाएगा, कोई नमाज खूब पढ़ रहा है और जो है ज़कात भी खूब दे रहा लेकिन अकीदा ही सही नहीं है तो वो भी नहीं जाएगा। जो कोई अकीदा भी सही है, नमाज भी पढ़ता है, ज़कात भी देता है और कुरान पर भी ईमान है लेकिन तौरात इंजील ज़बूर को कहता नहीं हम नहीं मानेंगे इसको, तो उसका भी मिन जुमला उस पर भी ईमान रखना ज़रूरी है कि वो भी अल्लाह की तरफ से थे, बस ये मानते कि उसमें गड़बड़ हो गए लिहाजा वो सिर्फ काबिल अमल नहीं है, बकिया वो जानिब मिन अल्लाह है, इस पर ईमान लाना ज़रूरी है। तो अल्लाह ताला ने कहा ये लोग कामयाब होंगे। दूसरे नंबर की कैटेगरी में अल्लाह ताला ने दो आयत में भी इन्नल्लज़ीन कफ़रु सवाउन अलैहिम अंज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, यानी कुफ्र से क्या है मतलब कुफ्र पर अड़ गए, ये मक्की सूरह नहीं है मदनी सूरह है, तो यानी मक्की कुरान पूरा 13 साल समझाने के बाद जो लोग अड़ गए तो इनके बारे में जिक्र है कि इन्नल्लज़ीन कफ़रु, बेशक वो लोग जो कुफ्र पर अड़ गए, सवाउन अलैहिम अंज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून, बराबर है इन पर ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनको डराएं ना डराएं ये ईमान नहीं लाएंगे। यानी अगर ईमान लाना होता तो ये 13 साल में ले आए होते, इतना टाइम क्यों लगा? तो ये लोग अड़े हुए हैं तो ये ईमान नहीं लाएंगे। ख़त्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समिहिम व अला अबसारिहिम गिशावा, अल्लाह ताला ने इनके दिलों पर मुहर लगा दिया, सील कर दिया है। व अला समिहिम, इनके कुव्वत समाअत को भी सील कर दिया है। व अला अबसारिहिम गिशावा, और इनकी आँखों पर पर्दा डाल दिया है। व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, तो इनके लिए अजीम अज़ाब है। तो ये दो कैटेगरी के लोग हो गए, एक पहले सबसे बेहतरीन लोग जो फलाह पाने वाले हैं, और दूसरे वो लोग जो सज़ा पाने वाले हैं। अब तीसरे जो हैं ये समझिए कि ये ज़्यादा हैं, 20 आयात में से 7 आयात में 2 कैटेगरी, 5 आयत में 1 और दूसरी कैटेगरी 2 आयत में, और अब जो है 17 आयात जो हैं इसमें से वो जो बीच बीच वाले हैं मुनाफिकीन, तो उनके बारे में अल्लाह ताला ज़िक्र करें। वमिनन्नास मन यकूल आमन्ना बिल्लाह,
लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, वबिल यौमिल आखिर और आखरत के दिन पर, वमाम बे मोमिन, लेकिन वो मोमिन नहीं है, यानी वो ईमान का दावेदार हैं लेकिन उनका दावा काबिल कबूल नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके कंडीशन को फुलफिल नहीं कर, मुंह से कह देने से क्या हो, जबान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। तो अल्लाह ताला ने खुद इनकार कर दिया कि लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो क्लेम करते हैं कि हमारा भी ईमान है अल्लाह पर, हमारा भी ईमान है आखरत पर, लेकिन हम कहते हैं कि वो मोमिन नहीं है। युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीन आमनु, वो लोग अल्लाह को धोखा दे रहे हैं और मोमिनीन को धोखा देना चाहते हैं। वमा यख्दऊन इल्ला अन्फुसहुम, हकीकत हाल यह है कि ये लोग धोखा नहीं दे रहे मगर अपने आप को दे रहे हैं। वमा यशरून, इनको इसको शऊर नहीं हो रहा, इनको प्रॉब्लम क्या है कि फ़ी क़ुलूबि मरज, इनके दिलों में मर्ज है। फ़ज़ादहुमुल्लाह मरज़ा, तो अल्लाह ताला ने इनके मर्ज में इजाफा कर दिया। ये मर्ज क्या है, दिल का मर्ज, हुब्बे दुनिया, हुब्बे दौलत, दौलत की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत, शोहरत की मोहब्बत, जायदाद की मोहब्बत, ये सारी मोहब्बत जो है ये अल्लाह ताला कहता है कि इसको निकालो और अल्लाह रसूल और आखिरत की मोहब्बत डालो। अब जो नहीं निकालेगा तो यकीनी बात इस मर्ज में जो है अपना रंग दिखाएगा। तो फ़ी क़ुलूबि मर्ज, इनके दिलों में मर्ज है, क्योंकि इस्लाम कोई भी कबूल करता है तो उसके बाद कदम कदम पे उसको कहता है कि कहा जाता है कि भाई टाइम दीजिए या माल दीजिए, क्योंकि इस्लामी काउस को आगे बढ़ाना है। तो ये परेशान हो जाते हैं, हम तो समझे थे कि इस्लाम लाएंगे तो हमको ज़कात मिलेगा, ये तो हर कदम पे मांगते रहते हैं, तो ये परेशान हो जाते हैं। तो फ़ी क़ुलूबि मर्ज फ़ज़ादहुमुल्लाह मरज़ा, तो इनके दिलों में मर्ज था तो अल्लाह ने उस मर्ज में और इजाफा कर दिया। वलहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यक्ज़िबून, तो इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है बसबब इसके कि ये झूठ बोलते हैं। वइज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, जब इनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फसाद मत फैलाओ, तो क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, तो ये पलट कर जवाब देते हैं कि हम लोग मुस्लिह हैं, तुम लोग फसाद किए, हम लोग लड़ाई दंगा नहीं चाहते, तुम लोग जो है जिहाद के ताल चाहते हो, तो तुम लोग फसाद कर लो। तब आप समझ लीजिए, जब इनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फसाद मत फैला, दुनिया का सबसे बड़ा फसाद क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा फितना क्या है, अर्ज़ुल्लाह पर गैरुल्लाह की हुकूमत दुनिया का सबसे बड़ा फसाद, ये बात आप मानिए ना मानिए, दुनिया का सबसे बड़ा फितना अल्लाह का हुक्म ना चले या अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक इंसानी ज़िंदगी ना चले, ये सबसे बड़ा फसाद। इस्लाम जो है सिर्फ पूजा पाठ के तौर पर जो है नमाज रोज़ा के लिए नहीं आया, ये इनफरादी ज़िंदगी इज्तिमाई ज़िंदगी को एक करने के लिए आया, ज़मीन और आसमान को एक करने के लिए आया, दुनिया और आखरत को एक करने के लिए आया। और ये उसी वक्त पॉसिबल है जब अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक हर इंसान रन होना शुरू हो जाए, तभी पॉसिबल है। और इस्लाम यही चाहता है कि इनफरादी ज़िंदगी हो तुम्हारी या इज्तिमाई ज़िंदगी हो, आखरत का कॉन्सेप्ट हो या दुनिया का कॉन्सेप्ट हो, आसमान का मामला हो या ज़मीन का मामला हो, सारे ज़िंदगी के ऑर्डर को खुदा के ऑर्डर के मुताबिक लाओ, तभी इसलाह हो पाए। वरना ये गाड़ी है जैसे ट्रक है, ट्रैक्टर है, और उसमें जो है हज़ार से ज़्यादा नट बोल्टू लगा हुआ है, और एक ढीला अगर हो जाए तो गाड़ी नहीं चलेगी। तो यही इस्लाम भी एक ऑर्गेनिक होल है, ये आपको पूरा लेंगे तो अपना रंग दिखाएगा, और यह है पिक एंड चूज करेंगे तो ये अपना रंग नहीं दिखाएगा। आप सोचेंगे जिंदगी इनफरादी मामला इससे ले लें, लेकिन इज्तिमाई मामला कहीं और से ले लें, इबादत का यहाँ से ले लें, और यह है दूसरे मामला का कहीं और से ले लें, तो ये इस्लाम तितर बटेर हो जाएगा, ये अपना रंग नहीं दिखाएगा। तो इस लिहाज से अल्लाह ताला कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए हैं, सहाबा के राम उनके साथ देने के लिए तैयार हैं, तो अब तुम भी हाँ में हाँ मिलाओ। और एक इस्लाह का जो है बड़ा सा जब मोमेंट खड़ा हुआ है, तो जब तक आखिरी अंजाम तक नहीं पहुँचता है तब तक तुम लोग उनका साथ दो। तो उसको बारे में कहा जाता है कि तुम लोग पीछे हट करके ज़मीन में फसाद मत फैलाओ, एक इस्लाही मोमेंट खड़ा हुआ है, तो तुम्हारा मुस्लिम लोगों का काम क्या है, उसका साथ दे, अगर आप साथ नहीं देते हैं तो आप फसाद चाहते हैं। उसके बारे में वइज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, जब इनसे कहा जाता है ज़मीन में फसाद मत फैलाओ, तो क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, तो ये लोग कहते हैं कि हम लोग इस्लाह चाहते हैं, आप लोग फसाद चाहते हैं, आप लोग मार काट कर चाहते हैं, हम लोग तो जो है अमन चाहते हैं। अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून, अल्लाह ताला का अपना फतवा रहा, आगा रहो यही लोग फसादी हैं। वला किल्ला यशुरून, इनको इसका शोर नहीं कि ये कौन सा फसाद फैला रहा है। जब इस्लाम आएगा और गैर सूदी निज़ाम कायम होगा तो कितना बड़ा इस्लाह का काम होगा, इनको क्या पता।
और अगर इस्लाम नहीं आया और सूद अगर जारी हो गया, जुआ जारी हो गया, धोखाधड़ी जारी रहा, तो फिर कितना बड़ा करप्शन होगा दुनिया में, कितने लोगों का खून चूसा जाएगा, इनको क्या पता। तला इनम हमल मुफसिद, आगाह रहो कि ये लोग फसादी। इसके एग्जांपल से आप बात समझ सकते हैं कि एक बच्चे को अगर जो है पाँव में जो है फोड़ा हो गया है, अब माँ कहती है कि मेरे बेटे के पाँव पे जो है चाकू मत चला, और बाप कहता है डॉक्टर को कि आप ऑपरेशन कीजिए इसको अगर ज़रूरी है तो आप फसादी कौन है और इस्लाही कौन है। माँ हमदर्दी में डॉक्टर का हाथ पकड़ लेती है, नहीं मेरे बेटे पे जो है छुरी नहीं चला सकते, ऐसे दर्द से वो परेशान है, और आप दर्द देंगे क्या। बाप कहता नहीं उसको छोड़ो जाने दो, मैं पैसा दूंगा आपको, फीस दूंगा, आप जो इसका ऑपरेशन कीजिए उसको ठीक कीजिए, वरना पूरा पाँव काटना पड़ेगा, अकल अगर के पाँव नहीं काटेंगे तो धड़ काटना पड़ेगा। तो कौन इस्लाह चाह रहा, कौन फसाद चाह रहा। तो यही बात, ये हक की तलवार जो है ये जालिम का खंजर नहीं है बल्कि डॉक्टर का नश्तर है, और हक की तलवार नहीं चलेगी तो पूरा जिस्म सड़ जाएगा जैसे पूरा माशरा सड़ गया। कि बेहयाई बेहयाई नहीं मानी जाती, बुराई बुराई नहीं मानी जाती, उसके बारे में अल्लाह ताला अला इन्नम हुमुल मुफ्सिदून, आगाह रहो, कान खोल करके मुसलमानों सुनो, ये लोग पक्के नंबर के फसादी हैं। वलाकिल्ला शुरु, इनको शोर नहीं हो रहा। अब ऐजा कीला लम आमनु कमा आमनन्नास, जब इनसे कहा जाता कि ईमान लाओ वैसे जैसे और लोग ईमान लाए हैं, सहाबा किराम ईमान लाए वैसे ईमान लाओ, फालू अनोमनो कमा आमन सुफहा, ये लोग कहते हैं क्या हम वैसे ईमान लाए जैसे बेवकूफ लोग ईमान लाए हैं। यानी पक्के मोमिनीन को ये मुनाफिक लोग बेवकूफ़ मानते थे कि हर वक्त ये लोग तैयार रहते हैं कुर्बानी देने के लिए, माल मांगा जाए तो माल देने के लिए तैयार हो जाते हैं, जान देने के लिए मांगा जाए तो जान देने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये लोग फूलिश लोग, ये आगे पीछे देखते नहीं, फ्यूचर के बारे में केयर नहीं करते, कुछ नहीं, बस रेडी टू रन, हमेशा जाने के लिए तैयार। ये बेवकूफ़ है तो क्या हम भी इनकी तरह बेवकूफ़ बन जाएँ। तो इनसे जब कहा जाता था कि आप ईमान लाओ वैसे जैसे और लोग ईमान लाए हैं अच्छे अच्छे लोग, तो कालू अनो मिनो कमामन सफहा, क्या हम ऐसे ही ईमान लाए जैसे ये बेवकूफ़ लोग ईमान लाए हैं। तो अल्लाह ताला का तबसरा सुन, अला इन्नहुम हुमुस सफहा, कान खोल करके मुसलमान सुन लो, यही लोग बेवकूफ़ हैं। वलाकिल्ला यालमून, इनको मालूम नहीं कि जो जान गंवा दे रहा है वो कितना बड़ा कामयाबी पा रहा है, जो जान बचा रहा है वो कितना बड़ी बेवकूफ़ी कर रहा है। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हो गए जंगे उहद में, तो वो क्या नाकाम हुए या कामयाब हो गए। हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो हैं वो इस्लाम के रास्ते में शहीद हो गई, उसके शौहर भी शहीद हो गए, तो वो कामयाब हुए या नाकाम हुए। अबू तालिब जो है अपने ख़ानदान के चक्कर में पड़े रहे तो बेवकूफ़ कौन कह रहा है। अबू लहब बेवकूफ़ रहा, यह जो है हज़रत यासिर बेवकूफ़। तो जो जान खपा दिया इस्लाम के रास्ते में वो अक्लमंद कहलाए, जो जान बचा लिया इस्लाम का तकाजा होने के बावजूद वो असल बेवकूफ़ है कि आर्जी ज़िंदगी पे जो हमेशा की ज़िंदगी को जो है फिना कर लिया। वाइज़ा लकुल लदीन आमनु कालू आमन्ना, और जब ये लोग मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए हैं, कालू आमन्ना, तो कहते हम भी भाई हमारा भी ईमान है। अब वाइज़ा खलो ला शयातीन हिम, लेकिन जब ये लोग खलबत में मिलते हैं अपने शैतान दोस्तों से, कालू इन्ना माकुम, तो उनको कहते भाई हम तो तुम्हारे साथ, इन्नमा नैनो मुस्तदोन, हम तो बस मुसलमानों के साथ दिल लगी कर रहे हैं, उनको भी थोड़ा सा खुश रख रहे हैं। अल्लाह यस्तहज़ो बिहिम, अल्लाह ताला इनका मजाक उड़ा रहा, वयमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यामहून, और इनको ढीलते हुआ है इनके सरकशी में कि आंधे मुझे भटक रहे हैं। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि इनको कलमा पढ़ने की अल्लाह ने तौफीक दे दिया, तो अब जो जन्नत के बिल्कुल बॉर्डर पर पहुँच गए, अब अमल करते फ़ौरन जन्नत में जाते, लेकिन अल्लाह ताला वहाँ से इसको रिटर्न ला रहा। तो ये सोच रहा है कि हम अहले ईमान के साथ मजाक कर रहे हैं, हकीकत में इनके साथ मजाक हो रहा है कि तुमको जन्नत के करीब करके वहाँ से वापस लाया जाना। ये तो हसरत जो आखरत में कितनी होगी इनको ये देख करके महसूस करें। तो उलाइकल लदीन अश्तरउ ज़लालत बिल हुदा, तो यही लोग हैं जिन्होंने हिदायत को दे करके गुमराही को खरीदे, इनकी मिसाल। फमार अभी तजारत हम, तो इनकी तजारत तो कामयाब नहीं होगी, वमाम मोतदीन, और ये लोग हिदायत नहीं पाएंगे। ये मुनाफिकों के बारे में है कि मुनाफिक को जो है ये समझिए कि असल मुनाफिक वही नहीं थे जो जानबूझ करके धोखा देने के लिए आए थे, वो तो आटे में नमक के बराबर थे। मैन जो मुनाफिक थे आप समझ लीजिए वो कौन थे कि इस्लाम को कबूल तो किए थे बहुत अच्छा समझ कर, इस्लाम बहुत अच्छा मज़हब है और इसमें लाइन लटाने बहुत बेहतरीन है, हम भी बेहतरीन बन जाएंगे,
लेकिन जब वो उसमें कलमा पढ़े और उसके बाद जब मुतालबा आना शुरू होगा कि 5 वक्त नमाज पढ़ने हैं, 1 महीने को रोज़ा रखने हैं, साल में ज़कात देना है और दो और गरीबों को खर्च करो, ये करो वो करो, तब इनके कान खड़े हो गए कि इतना ज़्यादा, तब ये पीछे हटना शुरू हो। तो ये है पीछे हटना, जो है ये हिदायत को दे करके गुमराही खरीदना। साल लाया गया, अब पता चला आपके पास जो है 20 लाख रुपया रखा हुआ है, तो आप 20 लाख में से तो ज़कात निकलेगा, तब 1 साल निकाल दिए, फिर नेक्स्ट ईयर 11 महीने के बाद फिर आ गया, फिर निकालिए उसमें से, तो ये जान पे आती कि नहीं आती? तो फिर लोग ये नहीं निकालते, तो क्या है कि आप हिदायत दे के गुमराही खरीद रहे हैं। तो उलाइक अल्लज़ीन अश्तरौ अज़्ज़लालता बिल्हुदा, यही लोग हैं जो हिदायत को दे करके गुमराही खरीदे हैं। फ़मा रबिहत तिजारतहुम, तो इनकी तिजारत तो फ़ायदा मंद नहीं होगी अन्ना ये हिदायत पाए। अब अल्लाह ताला ने ये जो दो कैटेगरी बताए थे, 3 कैटेगरी है मुसलमानों मतलब इंसानों की, एक तो सबसे आला है जो फला पाएंगे अल्लाह के यहाँ, हम हमेशा हर दौर में ये तीनों कैटेगरी के लोग मौजूद रहते, कभी ऐसा नहीं हुआ कि अहले खैर से पूरी दुनिया खाली हो गई हो, और कभी ऐसा नहीं हुआ कि अहले शर से पूरी दुनिया खाली हो, हमेशा गलत मलत रहेगा ताकि आजमाइश जारी रहे। तो ये पहली कैटेगरी के बाद जो दो कैटेगरी है कि जो ये पक्के काफिर है जो अड़ गए हैं और उनका जो है वापस आने का कोई सवाल नहीं पैदा होता, उनकी मिसाल अल्लाह ताला ने मिसाल देकर समझाया, क्योंकि लोगों को मिसाल बात ज़्यादा समझ में आती है। और फिर मुनाफिकों की मिसाल, दो मिसाल अल्लाह ताला ने दोनों कैटेगरी के लिए पेश किया। मसलहुम का मसल लज़ी इस्तौक़द नार, पहले वाले की मिसाल क्या है कि उनकी मिसाल है जैसे कि उस शख्स की जिसने आग रोशन की, एक आदमी है और उसने क्या किया, आग रोशन की। अब क्या रहता है कि अगर अंधेरा है यहाँ पे तो आपके आँख में तो रोशनी है, लेकिन अगर यहाँ पे सारी लाइट बंद कर दें तो फिर कोई चीज़ आप देख नहीं पाएंगे और ये गेट से आसानी से आप नहीं निकल पाएंगे, आपको देखने के लिए रोशनी चाहिए। तो दो रोशनी की ज़रूरत होती है, एक आँख की रोशनी और एक बाहर की रोशनी, तभी फ़ायदा उठा पाए। तो अब ये अंधेरा था और इनके पास आँख की रोशनी थी, लेकिन ये मिस कर रहे थे कि काश के बाहर भी रोशनी रहती तो हम देख लेते कि क्या सही क्या गलत। लेकिन हुआ क्या कि इन्होंने बड़ी मुश्किल से आग जलाई, रोशन किया ताकि हम देख सके। जैसे ही आग रोशन हुई और रोशनी फैली कि अल्लाह ताला ने इनकी आँख की रोशनी को ख़त्म कर दिया, तो फिर अंधे के अंधे ही रह गए। तो ये उनकी मिसाल है जो पहली कैटेगरी वाले हैं कि मसलहुम का मसल लज़ी इस्तौक़द नारा, इनकी मिसाल ऐसे है जैसे कि किसी ने आग जलाई। फलम्मा आज़ाद माहौल हो, जब उस आग ने जो है आसपास के माहौल को रोशन कर दिया, तो ज़हबल्ला बनूरहिम, अल्लाह ताला ने उनके आँख के नूर को ले गया। अब वतरकहुम फी ज़ुलुमात ला यबसरून, और उनको जो अल्लाह ताला ने अंधेरे में छोड़ दिया तब वो कुछ देख नहीं पा रहे। तो सुम्मुम बुक्मुन उम्यन फहुम ला यरजून, तो ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं और ये लौट के नहीं आएंगे इस्लाम की तरफ। ये मैं बताया कि पहली कैटेगरी, ये पहली कैटेगरी मिसाल क्या है कि पहले तो देखना चाह रहे थे, फिर अल्लाह ने आँख छीन लिया, उसकी मिसाल समझ लीजिए। ये ईगो परस्त लोग जो होते हैं, तासुब परस्त, ये सब क्या थे कि जब ये लोग तिजारत के लिए शाम वगैरह जाते थे या तिजारत की घर से लोगों का मक्का मदीना का आना जाना मिलना जुलना रहता था, तो कभी कभी इनका जो है यहूद वगैरह से लेन देन वगैरह हुआ करते थे, नसारा से कभी हो गए शाम में, कभी यहूद से हो गए। तो जब दीन की बातें आपस में होती थी ना कि हमारे पास जो अल्लाह ताला ने जो है तौरात दिया है, ज़बूर दिया है, इंजील दिया है, फलां फलां चीज़ें हमारे पास, इतने रसूल हैं, ये हैं, तो ये मक्के के जो बड़े बड़े सरदार रहते थे ये बात इनकी कबूल नहीं करते थे। नहीं, हमारा जो मक्का तो खुद सुपीरियर है, हम लोग इब्राहिम की औलाद हैं, तो हम तो तुम्हारी बात नहीं मानेंगे। लेकिन ये इज हासिल है कि अल्लाह की किताब तुम्हारे पास है, अल्लाह के रसूल तुम्हारे पास है, अल्लाह की शरीयत तुम्हारे पास है, तो अंदर ही अंदर जो है ये दिल में ख्वाहिश जाहिर करते थे और कहते थे काश के हम लोगों को भी अगर अल्लाह तबारक व ताला शरीयत से नवाज देता, काश के हम लोगों को अल्लाह ताला किताब से नवाज देता, कोई एक रसूल भेज देता, तो इतने बेहतरीन तरीके से उस पर अमल करते और उनको एक्सेप्ट करते और उनको कबूल करते कि इन लोगों को पीछे छोड़ देते। ये लोग तो किताब किताब करते हैं लेकिन किताब पर अमल नहीं करते, रसूल रसूल करते हैं लेकिन रसूल को वैल्यू नहीं देते। लेकिन काश के एक चांस हम लोगों को मिल जाता और हम लोगों के बीच में कोई रसूल आ जाता या हम लोगों को अल्लाह ताला किताब से नवाज देता, तब हम अमल करके बताते कि कैसे अमल की जाए। तो ये ख्वाहिश हमेशा जाहिर करते थे, लेकिन किसके इसमें मुकाबले में, यहूद के मुकाबले में।
कि हम तुमसे अफजल हैं, लेकिन इस वजह से हम तुम्हारे सामने जो उम्मी बन जाते हैं और तुम शुक्रिया अहले किताब बन जाते हो। काश के हम भी जो मिल जाती किताब, हम भी अहले किताब हो जाते, पढ़े लिखे लोगों में आ जाते। तो अब उसका सामान अल्लाह ताला ने कर दिया इनके सामने कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज दिया शानदार किताब के साथ, रोशनी जला दिया। लेकिन ईगो तो था ही, वहाँ जो है कौम से कौम टकरा गया कि बनी इसराइल के मुकाबले में कुरैश क्यों झुके, और यहाँ पे जो है ईगो आ गया कि बनु हाशिम ख़ानदान के सरदारी हम क्यों कबूल करें। लिहाजा जो वो अल्लाह ताला मिसाल दिया कि इनके घर में रोशनी चली है, मक्के में रोशनी चली है, लेकिन ये फिर भी उस रोशनी से फ़ायदा क्यों नहीं उठा पाए, क्योंकि इनकी आँख की रोशनी को उड़ा दिया मैंने। क्यों? तासुब की बनिया, क्योंकि तालिब हिदायत नहीं हो गए तो हम हिदायत नहीं दें। तो ये अल्लाह ताला ने बताया कि देखिए इनकी मिसाल कैसी है कि जैसे किसी शख्स ने रोशनी तो जलाई, तो आप जो रोशनी से फ़ायदा उठा करके आराम से सही गलत तमीज़ करते हुए निकल जाते, लेकिन अल्लाह ताला ने तासुब की सज़ा क्या दी कि माहौल तो रोशन है। एक बिलाल हबशी को भी जो है सही गलत का पता चल रहा, सुहैब रूमी को भी पता चल रहा, सलमान फारसी को भी पता चल रहा, लेकिन अबू तालिब को नहीं चल रहा, अबू लहब को नहीं चल रहा, अबू जहल को नहीं चल रहा, सरदार लोगों को बात समझ में नहीं आ रही है, गुलाम लोगों को आ रही है। ये कैसी बात कि इनकी आँख की रोशनी अल्लाह ताला ने जो बसीरत बातनी है जिससे जो हकीकत को देखा जाता है वो अल्लाह ताला ने समझ दी। दूसरी मिसाल मुनाफिक की, औ कसय्यिब मिन अस्समाए फीह ज़ुलमातुन व रअद व बर्क, या दूसरी मिसाल ले लो उस शख्स की जैसे आसमान से बारिश बरसती है, लेकिन वो बारिश में क्या है, तीन प्रॉब्लम भी है, फीह ज़ुलमातुन व रअदुन व बर्क, उस बारिश में जो है अंधेरा भी है, बारिश से पहले अंधेरा छा जाता बादल छाने की वजह से, व रअदुन, और फिर जो है बादल का जो है गरज भी है, जो बादल जो एक दूसरे टकराते हैं तो आवाज़ कितनी होती है, और फिर वबर, और बिजली भी चमकती है। तो बारिश तो नॉर्मल अंदाज में नहीं आती, वो तो तीनों का साथ लेकर के आती है, अंधेरा भी लगता है, बिजली की गरज भी है, बादल की कड़क भी है। तो आप क्या है, यह जलून आसाबम फी आज़ान मिनस्सवाक हज़रल मौत, तो जब जब ये मौसम आता है बारिश से पहले तो ये लोग क्या करते हैं, अपने उंगलियों को अपने कानों में डाल लेते हैं उस गरज से बचने के लिए, मौत के डर की वजह से। वल्ला मुही तुम बिल काफरीन, अल्लाह ताला काफिरों का अहाता की हुआ। अब इसमें मिसाल अल्लाह ताला ने देर कर समझाना क्या चाह कि बारिश कितनी अच्छी चीज़ है, हर खैर को पैदा करने के जो है जरिया पानी है, तो हर खैर का जरिया इस्लाम है माशरे में, लेकिन इस्लाम आने के लिए आपको अंधेरे को भी जो है मुकाबला करना पड़ेगा, बादल के गरज का भी मुकाबला करना पड़ेगा, बिजली के कड़क का भी मुकाबला करना पड़ेगा। अगर है तैयार हौसला है तो इन तीनों को पार करके फिर भी जो बारिश हो। लेकिन ये मुनाफिकीन लोग क्या करते हैं, मुनाफिकीन लोग क्या है कि जैसे इस्लाम का ठंडा पीरियड चल रहा है सबसे आगे, और जैसे बिजली कड़ गई तो घर के अंदर जंग उहद होने वाली है। लादा मोमिनीन मैदान में, हम मुनाफिकीन घर में, खंदक होने वाला है। पता चला कि जो है मुनाफिकीन घर में और मोमिनीन के बाहर। तो ये अल्लाह ताला ने एग्जांपल दिया है कि इस्लाम से पहले आपको बादल के अंधेरे को भी मुकाबला करना पड़ेगा, बिजली की कड़क का भी सामना करना पड़ेगा, और जो है बादल के गरज का भी मुकाबला करना पड़ेगा, तब ये पार करोगे, तब जो है गोल्डन पीरियड आएगा। बिना जंग बदर उहद के जो है कोई चाहता है कि जो इस्लाम गालिब हो जाए, ये फुल इस जन्नत में कहीं टहल रहा और दूसरों को भी टहला। देखिए कितने बेहतरीन अल्लाह ताला ने मिसाल दिया है कि बात ऐसे क्लियर नहीं होती तो ऐसे मिसाल समझे। अब देखिए उसको भी अल्लाह ताला ने खोला है कि यकादुल बर्क यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि वो बिजली की जो कड़क है, ये चमक है, वो निगाहों को जो है उचक ले जाए, इतनी शदीद है। अब इनका एटीट्यूड क्या है, कुल्लमा अज़ालहुम मशौफी, जब जब वो बिजली की चमक जो है इनके लिए रोशनी पैदा करती है तो इसमें दो कदम आगे चलते हैं, वैसा अजलमा, और जब अंधेरा छा जाता है तो काम हो तो खड़े हो जाते हैं, अंधेरा मांग कैसे चले, तब देख रहे सिचुएशन, यानी इस्लाम का गोल्डन पीरियड आया सबसे आगे और बैड सिचुएशन आया सबसे पीछे। ये अल्लाह ताला ने मिसाल दी, वलौ शा अल्लाह लज़हब बिसमिहिम व अबसारिहिम, अगर अल्लाह ताला चाहे तो इनके कुव्वत समात कुव्वत बसारा सबको ज़ाहिर कर, इन अल्लाह अला कुल्ल शैइन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर। तब दो रिकत पढ़ लेते हैं हम लोग,
उसके बाद जो है फ्रेश हो जाएंगे।